महादेव शिव शंकर की जय हो। दोस्तों कैसे हो सारे, उम्मीद है उस परमेश्वर परमात्मा से सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए रिव्यू लेके आया हूँ, क्या प्रभास आदि पुरुष में अपना हिंदी वॉइस देंगे। तो दोस्तों आपको बता दूँ, रूमर्स निकल रहे हैं दोस्तों प्रभास अपना हिंदी वॉइस आदि पुरुष में नहीं देंगे। दोस्तों वो पता नहीं दोस्तों किस आर्टिस्ट से हिंदी डबिंग करवाएं। दोस्तों मेरे लिए बेटर होगा जिसने दोस्तों बाहुबली के अंदर जो आवाज़ दी थी, हाँ वही बेटर रहेगी। और इसके साथ साथ दोस्तों बात करूँ इसके गाने की, तो दोस्तों इसमें लिरिक्स देने वाले हैं मनोज मुंताशिर। दोस्तों सिंगिंग करने वाले हैं अरिजीत सिंह। इसमें टोटल 5